जब मां कहती है कुत्ता तो प्रेम है। एक हमारे दोस्त है दिल्ली यूनिवर्सिटी में, तो उनकी गर्लफ्रेंड उनका गाल वाल पकड़ ले तो कहे मेरा डॉगी है। तो हम उनसे कहे एक दिन, हम खत्म हो बेटा, तुम्हारा अंत बहुत बुरा है। ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुमको डॉगी बुलाती है? कहा यार तुम जलते हो देख के, वो प्रेम में बुलाती है। हमने कहा प्रेम में माँ जो है ना वो राजा बुलाती है, मेरा राजा बेटा। गुस्से में कुत्ता बुलाती है, ये प्रेम में कुत्ता बुला रही है तुमको, तो सोचो गुस्से में क्या करेगी।